देश दुनिया च वसदे पंजाबियों नूं खुशामदीद। मैं हरजिंदर सिंह रंधावा, तुसीं देख रहे हो पंजाब टैलीविजन। और मेरे नाल ने इस समय सरदार गुरमेल सिंह मल्ली। सरदार गुरमेल सिंह मल्ली प्रधान ने गुरद्वारा साहब सिंह सभा साउथ हाल लंडन दे। दोस्तों, कदे प्रवास का ना वलायत होया करता सी, ते दूजे शब्दों के विच प्रदेश का ना वलायत सी, ते साड़ी वलायत साड़ियां कहानियां दे विच साड़ियां लोक गीतां दे विच हर जगह वलायत सी। समुद्रों पार जिहड़ा भी जांदा सी पैसे कमाउण जांदा सी ते जिक्र वलायत दा ही हुंदा सीगा। सो वलायत अज साडे लई दूर नहीं, असीं ग्लोबल पिंड च हैं, लेकिन वह पिंड जिहदे विच एक दूजे तो कोई अछूता नहीं। बीमारी भावें चाइना च है जां अमेरिका च जां लंडन च जां पंजाब दे किसी पिंड च इक्को जिही मार कर रही है। सो विकास का यह पहिया इन्नी तेजी नाल रिड़िया कि जिथों कदे किसे दी खबर नहीं सी आउंदी, अज लाशां ढोंदे फिरदे आ एक दूजे दियां। सो सरदार साहब मेरे नाल आ जिहड़े लंडन च बैठे सिखां दी शान वधा रहे आ। और प्रवासी तां साडी जिंद जान है, प्रवासी साडी रसार हैगा। प्रवासियां ने यह खेत पिंड वसाए, पंजाब वसाया, ते अज प्रवास करके ही साडा पंजाब उजड़दा जा रहा। सो जिहड़े लोग विदेशां च बैठे हड़पनवी मेहनत करदे आ और दसां नौवां दी किरत करदे आ, उस किरत दे विचों दसवंध रूप दे विच दुनिया च फैले लोकां दा सोच रहे आ सरबत दे भले दे कंसैप्ट नूं साकार कर रहे आ। अज सही मायनिआं दे विच जे पंजाब ग्लोबल हो गया ना, पता नहीं हुण इह सारा ग्लोब पिंड बणिआ कि नहीं बणिआ, पर साडी सिख कौम ते पंजाबियां ने पूरी दुनिया नूं अपना पिंड बना लिया। किसी कोने च चले जाओ तुहानूं दस्तार मिल जाती है, लेकिन इस पछाण लई युद्ध भी बड़े लड़े गए। सो मैं सरदार गुरमेल सिंह मल्ली जी नूं जी आया आखदा, स्वागत है सरदार जी। धन्यवाद जी, थोड़ा बहुत बहुत पंजाब टैलीविजन दा रंधावा साहब तुहाडा बहुत बहुत धन्यवाद। देशां विदेशां च बैठिआं ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਟੈਲੀਵਿਜ਼ਨ ਦੇ ਜ਼ਰੀਏ ਸੰਗਤਾਂ ਨੂੰ ਰੂਬਰੂ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਬੜੀ ਖੁਸ਼ੀ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦੀ ਔਰ ਮਾਣ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕੋਈ ਸਮਾਂ ਹੋਇਆ ਕਰਦਾ ਸੀ, ਕਿਸੇ ਟਾਈਮ ਆਵਾਜ਼ ਉੱਠੀ ਸੀ ਕਿ ਸਾਡਾ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਤੋਂ, ਸਾਡੇ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਇਹ ਟੀ ਵੀ ਚੱਲਣ। ਅੱਜ ਉਹ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਕਿਰਪਾ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਆਸਾਂ ਅਰਦਾਸਾਂ ਉਹ ਪੂਰੀਆਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਸਰਦਾਰ ਸਾਹਿਬ, ਪੰਜਾਬ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਔਰ ਵਿਸ਼ਵ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਮਨ ਵਿੱਚ ਕਿਹੋ ਜਿਹਾ ਖਿਆਲ ਆ ਰਿਹਾ? ਪਹਿਲਾ ਸਵਾਲ ਮੇਰਾ ਇਹੀ ਹੈ ਕਿ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲੋਕਡਾਊਨ 'ਚ ਤੁਸੀਂ ਬੈਠੇ ਹੋਏ ਹੋ ਘਰਾਂ 'ਚ, ਫਿਰ ਵੀ ਤੁਸੀਂ ਉੱਥੇ ਬੈਠੇ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਨੇ, ਸਟੂਡੈਂਟ ਨੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਫੇਵਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੋ। ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ 'ਚ ਜਿੱਥੇ ਜ਼ਰੂਰਤ ਆ ਉੱਥੇ ਲੋੜਵੰਦਾਂ ਨੂੰ ਤੁਸੀਂ ਮਦਦ ਮੁਹੱਈਆ ਕਰਾ ਰਹੇ ਹੋ, ਫਿਰ ਵੀ ਇੱਕ ਤੜਪ ਪਿੱਛੇ ਲਈ ਰਹਿੰਦੀ ਆ, ਇੱਕ ਤੜਪ ਹਰ ਜਗ੍ਹਾ ਵਸਦੇ ਸਿੱਖ ਲਈ ਵੀ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਲਈ ਰਹਿੰਦੀ ਆ। ਸੋ ਇੰਨੀ ਦਿਨੀ ਮਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਖਿਆਲ ਕਿਵੇਂ ਦਾ? ਅਦਰਵਾਈਜ਼ ਤਾਂ ਇਹ ਜਵਾਰ ਭੱਟਾ ਹੈ, ਸੋਚਾਂ ਦਾ ਪ੍ਰਵਾਹ ਹੈ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਫ੍ਰੀ ਬੈਠਾ, ਪੂਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਖਿਆਲਾਂ ਨਾਲ ਭਰਿਆ ਹੋਇਆ। ਲੇਕਿਨ ਤੁਸੀਂ ਬਤੌਰ ਸਿੱਖ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ, ਸਭ ਤੋਂ ਵੱਡੇ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਲੰਡਨ ਦੇ, ਕਿਵੇਂ ਮਹਿਸੂਸ ਕਰ ਰਹੇ? ਜਦੋਂ ਤੁਸੀਂ ਗੱਲ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਤੁਸੀਂ ਪਰਦੇਸੀਆਂ ਤੇ ਵਿਲਾਇਤ ਦੀ, ਕੋਈ ਵੀ ਇਨਸਾਨ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਕੰਟਰੀ 'ਚ ਚਲਾ ਜਾਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਿਸੇ ਇੰਡੀਆ ਦੀ ਸਟੇਟ ਤੋਂ ਦੂਜੀ ਸਟੇਟ ਚਲਾ ਜਾਵੇ, ਜਦੋਂ ਉਹ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਪਰਦੇਸੀ ਬਣ ਜਾਂਦਾ, ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੂੰ ਆਪਦੇ ਪੇਕੇ ਪਿੰਡ, ਉਹਨੂੰ ਆਪਦੇ ਜਿੱਥੇ ਉਹਦੀ ਜਨਮ ਭੂਮੀ ਹੁੰਦੀ ਆ, ਉਹ ਸਟੇਟ, ਉਹ ਪਿੰਡ ਕਦੇ ਭੁੱਲਦੇ ਨਹੀਂ। ਅਤੇ ਇਸੇ ਤਰ੍ਹਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਅਸੀਂ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰ ਗਏ ਹੋਏ ਹਾਂ, ਸਾਨੂੰ ਵੀ ਆਪਣੀ ਮਾਂ ਧਰਤੀ, ਉਹ ਪੰਜਾਬ ਜਿੱਥੇ ਸਾਡੇ ਗੁਰੂਆਂ ਪੀਰਾਂ ਫਕੀਰਾਂ ਦੀ ਯਾਦਾਂ ਉੱਥੇ ਆ, ਸਾਡਾ ਅਕਾਲ ਤਖਤ ਉੱਥੇ, ਸਾਡਾ ਦਰਬਾਰ ਸਾਹਿਬ ਉੱਥੇ, ਸਾਡੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਉਹ ਯਾਦਾਂ ਬਚਪਨ ਦੀਆਂ ਉਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਜੁੜੀਆਂ ਹੋਈਆਂ। ਅਤੇ ਕਈ ਵਾਰੀ ਦੁੱਖ ਵੀ ਪਹੁੰਚਦਾ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਪੰਜ ਪਿਆਰਾਂ ਨੂੰ ਸਾਜ ਕੇ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ ਦਇਆ ਆਈ ਸੀ, ਦਇਆ ਸਿੰਘ ਆਇਆ ਸੀ, ਅੱਜ ਹਰ ਸਿੱਖ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹ ਦਇਆ ਹੈ। ਅਤੇ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਦਇਆ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਦਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅੱਜ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਸਿੱਖ ਚਾਹੇ ਕਿਤੇ ਵੀ ਬੈਠਾ, ਉਹ ਜਿੰਨਾ ਵੀ ਸਰਦਾ ਹੈ ਉਹਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਹੁੰਦੀ ਆ ਕਿ ਕਿਸੇ ਭੁੱਖੇ ਦੇ ਭੁੱਖੇ ਨੂੰ ਪੇਟ ਭਰਦੀ ਰੋਟੀ ਦਿੱਤੀ ਜਾਵੇ, ਕਿਸੇ ਦੀ ਮਦਦ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ, ਕਿਸੇ ਲੋੜਵੰਦ ਨੂੰ ਉਹਦੀ ਲੋੜ ਪੂਰੀ ਕੀਤੀ ਜਾਵੇ। ਅੱਜ ਪੂਰਾ ਸਿੱਖ ਸੰਸਾਰ, ਪੂਰੀ ਦੁਨੀਆ ਦੇ ਉੱਪਰ ਇਹ ਸੇਵਾਵਾਂ ਕਰਦਾ ਆ ਰਿਹਾ। ਅਤੇ ਲੇਕਿਨ ਦੁੱਖ ਵੀ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਆਪਦੇ ਵਤਨ ਦੀ ਖਾਤਰ ਹਮੇਸ਼ਾ ਜਾਨਾਂ ਵਾਰਨ ਲਈ ਤਿਆਰ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਪੈਂਹਠ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ 71 ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ ਕਾਰਗਿਲ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਆਪਾਂ ਪਿੱਛੇ 400-500 ਸਾਲ ਚਲੇ ਜਾਈਏ, ਚਾਹੇ ਮੁਗਲਾਂ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਹੋਰ ਕਿਸੇ ਧਰਮ ਦੀ ਲੜਾਈ ਹੋਵੇ, ਲੇਕਿਨ ਹਮੇਸ਼ਾ ਸੱਚ 'ਤੇ ਪਹਿਰਾ ਦੇਣ ਵਾਲੀ ਕੌਮ ਇਹ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਦੇ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਖਾਲਸੇ ਪੈਦਾ। ਜਦੋਂ ਦਇਆ ਆਈ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲਾਂ, ਤਾਂ ਫਿਰ ਧਰਮ ਆਇਆ।
ਤੇ ਸਾਡਾ ਦਇਆ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਧਰਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਧਰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ ਪੱਕਿਆ ਰਿਹਾ ਕਿ ਧਰਮ ਸਾਡਾ ਕੀ ਹੈ। ਸਾਡਾ ਧਰਮ ਇੱਕ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦਾ ਧਰਮ ਹੈ। ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਨੂੰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਟੈਕ ਹੋ ਰਹੇ ਆ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਉੱਪਰ ਮਹਾਂਮਾਰੀ ਕੋਈ ਹੋ ਰਹੀ ਆ ਜਾਂ ਕੋਈ ਕਾਲ ਪਿਆ ਹੋਇਆ, ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਇਹ ਸਿੱਖ ਗੁਰੂ ਦੇ ਸਿੱਖ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ। ਪਰ ਜਦੋਂ ਹੁਣ ਆ ਕੱਲ੍ਹ ਪਰਸੋਂ ਦੀਆਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਆ ਰਹੀਆਂ ਨੰਦੇੜ ਸਾਹਿਬ ਤੋਂ ਆਈਆਂ ਹੋਈਆਂ ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ 6 ਵੀਕ ਉੱਥੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 3 ਵਾਰੀ ਟੈਸਟ ਬਾਬਾ ਨਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਬਾਬਾ ਬਲਵਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹ ਸਪੂਤ ਦੇ ਰਹੇ ਆ ਕਿ ਅਸੀਂ 3 ਵਾਰੀ ਜਿਹੜੇ ਹੈਗੇ ਉੱਥੇ ਡਾਕਟਰੀ ਕਰਵਾ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ 6 ਵੀਕਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਉੱਥੇ ਰਿਪੋਰਟ ਨਹੀਂ ਆਈ। ਲੇਕਿਨ ਜਦੋਂ ਹੀ ਉਹ ਪੰਜਾਬ 'ਚ ਪਹੁੰਚਦੇ ਆ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਹੜੀ ਉੱਥੇ ਚੱਕਰੀ ਘੁੰਮੀ ਆ ਕਿ ਉੱਥੇ ਹਰ ਰੋਜ਼ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਆ ਜੇ 50 ਹੋ ਗਏ ਜੇ 70 ਹੋ ਗਏ ਜੀ, ਵੀ ਕਿਹੜੇ ਜਿਹੜੀਆਂ ਟੈਸਟ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿੱਟਾਂ ਹੈਗੀਆਂ ਉਹ ਕੀ ਜਾਅਲੀ ਟੈਸਟ ਕਿੱਟਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਚੈੱਕ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਪ੍ਰਾਪੇਗੰਡਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖਾਂ ਦੇ ਉੱਪਰ ਕਰ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ। ਇਹ ਇੱਕ ਬਹੁਤ ਮੰਦਭਾਗੀ ਗੱਲ, ਹਰ ਸਿੱਖ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਮਨ ਵਲੂੰਦ ਰਿਹਾ ਗਿਆ। ਅਤੇ ਔਰ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੇ ਈਮੇਲਾਂ ਵੀ ਕੀਤੀਆਂ ਵੀ ਪ੍ਰਧਾਨ ਸਾਹਿਬ ਤੁਸੀਂ ਇਹਦੇ ਵਿਸ਼ੇ 'ਤੇ ਗੱਲ ਕਰੋ, ਗਵਰਨਮੈਂਟ ਨਾਲ ਗੱਲ ਕਰੋ ਵੀ ਇਹ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਧਰਤੀ 'ਤੇ ਜਾਂ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੋਈ ਨਾ ਕੋਈ ਹਲਚਲ ਆਉਂਦੀ ਜਾਂ ਕੋਈ ਇਲੈਕਸ਼ਨਾਂ ਆਉਂਦੀਆਂ, ਤਾਂ ਉਦੋਂ ਹੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਐੱਨ ਆਰ ਆਈ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ, ਪੰਜਾਬੀਆਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕੀਤਾ ਜਾਵੇ। ਉਹ ਪੰਜਾਬੀ ਜਿਹੜੇ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਵਿੱਚ ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਕੈਂਪ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਕਾਲਜ ਚਲਾਉਣੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਸਕੂਲ ਚਲਾਉਣੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਹੋਸਪਿਟਲ ਚਲਾਉਣੇ ਹੋਣ, ਚਾਹੇ ਉੱਥੇ ਗੇਮਾਂ ਕਰਾਉਣੀਆਂ ਹੋਵੇ, ਜਿੱਥੇ ਵੀ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਫਾਇਦੇ ਵਾਸਤੇ, ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਭਲੇ ਵਾਸਤੇ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਵਾਸਤੇ ਇਸ ਖਾਲਸੇ ਨੇ ਕੈਂਪ ਲਾਏ ਆ, ਸੇਵਾਵਾਂ ਕੀਤੀਆਂ। ਪਰ ਅਨਫਾਰਚੁਨੇਟਲੀ ਇਹ ਦੂਰੀ ਜਿਹੜੀ ਨੀਤੀਆਂ ਅਪਣਾਈਆਂ ਜਾ ਰਹੀਆਂ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਠੇਸ ਪਹੁੰਚਦੀ ਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪਿਆਰ ਇਸ ਦੇਸ਼ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ, ਸਾਡਾ ਪਿਆਰ ਉਸ ਮਨੁੱਖਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਹੈ ਜਿਹੜੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੇ ਵੀਰਾਂ ਭੈਣਾਂ ਨੂੰ ਛੱਡ ਗਏ। ਇੱਕ ਸਾਡਾ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਸਿੱਖ ਪਰਿਵਾਰ ਵੀ ਹੈ, ਜਦੋਂ ਕਿਸੇ ਵੀ ਸਿੱਖ 'ਤੇ ਕੋਈ ਅੱਤਿਆਚਾਰ ਹੁੰਦਾ ਤਾਂ ਬਾਹਰਲੇ ਸਿੱਖਾਂ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਦੁੱਖ ਪਹੁੰਚਦਾ। ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਹੜੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਵਿੱਚ, ਚਾਹੇ ਅਮੈਰੀਕਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਅੱਜ ਕੈਨੇਡਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਓ, ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਪ੍ਰਧਾਨ ਮੰਤਰੀਆਂ ਨੇ, ਉੱਥੋਂ ਦੇ ਮਿਨਿਸਟਰਾਂ ਨੇ ਜੋ ਸਿੱਖਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕੀਤਾ ਹੈ, ਉਹ ਗੁਰੂ ਆਪ ਜਾਣਦਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਭਾਵਾਂ ਕਰਕੇ ਹਰ ਮੂਰਲੀ ਲਾਈਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾ ਕੇ, ਅਤੇ ਗੌਰਮੈਂਟ ਵੱਲੋਂ ਵੀ ਅਸੀਂ ਇਹ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਹਾਂ, ਗੌਰਮੈਂਟਾਂ ਦਾ ਵੀ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਜਦੋਂ UK ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਹਰ ਬੰਦੇ ਨੂੰ ਘਰੇ ਬੈਠੇ ਨੂੰ 80% ਜਿਹੜੀ ਤਨਖਾਹ ਦਿੱਤੀ ਜਾ ਰਹੀ ਆ। ਬਿਜ਼ਨਸਮੈਨਾਂ ਵਾਸਤੇ 15 ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ 25,000 ਪਾਉਂਡ ਤੱਕ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਘਰ ਰਨ ਕਰਨ ਵਾਸਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਖਰਚੇ ਦਿੱਤੇ ਜਾ ਰਹੇ ਆ। ਸੋ ਇਸ ਕਰਕੇ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਬਾਹਰਲਾ ਮਾਹੌਲ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਇੰਡੀਆ ਵੱਲ ਝਾਕਦੇ ਹਾਂ, ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਪਿੱਛੇ 100 ਸਾਲ ਪਿੱਛੇ ਸਟਿਲ ਅਸੀਂ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅਨਪੜ੍ਹਤਾ ਦੇ ਨਾਲ ਅਨਪੜ੍ਹ ਰੱਖਿਆ ਗਿਆ, ਉੱਥੇ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਜਿਹੜੀ ਹੈਗੀ ਆ ਬਿਲਕੁਲ ਖਤਮ ਕੀਤੀ ਗਈ ਆ। ਜਦੋਂ ਦਾ ਦੇਸ਼ ਆਜ਼ਾਦ ਹੋਇਆ, ਜੇ ਆਪਾਂ ਪੰਜਾਬ ਦੀ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਵੱਲ ਦੇਖੀਏ, ਤਰੱਕੀ ਬਹੁਤ ਕੀਤੀ ਆ ਅਸੀਂ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਸਕੂਲ ਕਾਲਜ ਬਹੁਤ ਬਣਾਏ ਆ, ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀਆਂ ਬਹੁਤ ਬਣਾਈਆਂ, ਪਰ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਪੜ੍ਹਨ ਵਾਲੇ ਬੱਚੇ 12 ਕਲਾਸਾਂ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸਾਰੇ ਐਲਟਸ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰਲੇ ਦੇਸ਼ਾਂ ਨੂੰ ਭੱਜ ਰਹੇ ਆ। ਇਸਦਾ ਕਾਰਨ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਗਰ ਜਿਹੜੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀ ਹੁੰਦੇ ਉਹ ਦੇਸ਼ ਦੀ ਰੀੜ੍ਹ ਦੀ ਹੱਡੀ ਹੁੰਦੇ ਆ, ਸਾਡੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬਣਦੀ ਹੋਈ ਸੀ ਕਿ ਬਾਹਰਲੇ ਪ੍ਰਵਾਸੀਆਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾ ਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਦੀਆਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨ ਨੂੰ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾ ਕੇ, ਇਸ ਦੇਸ਼ ਨੂੰ ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਮਿਲੇ ਆ, ਜਿਹੜੀ ਉਹਨਾਂ ਕੋਲ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਮਿਲੀ ਆ, ਜਿਹੜੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬੱਚੇ ਵੱਡੀਆਂ ਪੋਸਟਾਂ 'ਤੇ ਬਣ ਕੇ ਅੱਜ MP MLA ਬਣ ਰਹੇ ਆ, ਉਹਨਾਂ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਆਪਣੇ ਦੇਸ਼ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾ ਕੇ ਕਿਵੇਂ ਸਾਡਾ ਦੇਸ਼ ਤਰੱਕੀ ਕਰੇ, ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਰੇ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਪਰ ਇਹ ਨਾ ਸੋਚਦਿਆਂ ਹੋਇਆਂ ਅਸੀਂ ਹਮੇਸ਼ਾ ਮਨੋਰਟੀ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਮਿਊਨਿਟੀਆਂ ਉਹਨਾਂ 'ਤੇ ਅੱਤਿਆਚਾਰ ਕਰਕੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਜਿਹੜਾ ਸਰਕਾਰੀ ਮੀਡੀਆ, ਇੰਨਾ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਦਨਾਮ ਕਰ ਰਹੇ ਹਾਂ ਕਿ ਆਉਣ ਵਾਲੀਆਂ ਜਨਰੇਸ਼ਨਾਂ ਇਸ ਪਾਸੇ ਨੂੰ ਮੂੰਹ ਵੀ ਨਾ ਕਰਨ। ਸੋ ਇੱਕ ਬੜੀ ਮੰਦਭਾਗੀ ਜਿਹੜੀ ਹਜ਼ੂਰ ਸਾਹਿਬ ਵਾਲੀ ਜਿਹੜੀ ਗੱਲਬਾਤ ਚੱਲ ਰਹੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਸਿੱਖਾਂ ਦੀਆਂ ਸੋਸ਼ਲ ਮੀਡੀਆ 'ਤੇ ਆ ਰਹੀਆਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਜਿਹੇ ਥਾਂ 'ਤੇ ਠਹਿਰਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਜਿੱਥੇ ਕੋਈ ਪ੍ਰਬੰਧ ਖਾਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਪੀਣ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਲਾਈਟ ਦਾ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਅਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉੱਥੇ ਬੰਦੇ ਸੇਵਾ 'ਤੇ ਲਾਏ ਹੋਏ ਸੀ ਉਹ ਵੀ ਛੱਡ ਕੇ ਭੱਜ ਗਏ ਇੱਥੇ ਦਾ। ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ ਦੀ ਪੋਜ਼ਿਟਿਵ ਪਾਇਆ ਗਿਆ 2-4 ਬੰਦਿਆਂ 'ਚ, ਅਤੇ ਉਹ ਵੀ 100-200 ਜਿਹੜੇ ਬੰਦੇ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬੈਠੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਇੱਕ ਪਰਿਵਾਰ ਦੇ 2-2 ਬੱਚੇ, 3-3 ਸਿਆਣੇ ਵੀ ਉਹ ਇੱਕ ਥਾਂ 'ਤੇ ਬੰਨੇ ਹੋਏ ਆ। ਸੋ ਇਹੋ ਜਿਹੀਆਂ ਖਬਰਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਦੁੱਖ ਵੀ ਮਹਿਸੂਸ ਹੁੰਦਾ, ਪਰ ਸਿੱਖ ਨੇ ਕਿਸੇ ਵੀ ਦੁੱਖ ਨੂੰ ਅੱਜ ਤੱਕ ਆਪਣੇ ਪਿੰਡੇ 'ਤੇ ਹਟਾਉਣ ਲੱਗਿਆਂ ਪੀੜ ਨੇ ਮੰਨੀ, ਉਹਨੇ ਗੁਰੂ ਦੇ ਭਾਣੇ ਨੂੰ ਮੰਨਿਆ, ਚਾਹੇ ਉਹ 84 ਦਾ ਗੇੜ ਹੋਵੇ, ਚਾਹੇ ਉਹ 84 ਨਵੰਬਰ ਦਿੱਲੀ ਦਾ ਆਪਣਾ ਕੇਸ ਹੋਵੇ, ਹਮੇਸ਼ਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਸਿਖਾਇਆ ਹੀ ਨਿਮਰਤਾ ਅਤੇ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ। ਅਸੀਂ ਕਦੇ ਬਦਲੇ ਦੀ ਭਾਵਨਾ ਰੱਖ ਕੇ ਸੇਵਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦੇ, ਅਸੀਂ ਗੁਰੂ ਦੇ ਗੁਰੂ ਦੀਆਂ ਅਸੂਲਾਂ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ, ਗੁਰੂ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ 'ਚ ਰਹਿਣ ਲਈ ਕਿਹਾ ਹੈ, ਅਤੇ ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਉਮੀਦ ਤੋਂ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਲੋੜ ਤੋਂ, ਬਿਨਾਂ ਕਿਸੇ ਮੰਗ ਤੋਂ ਸਾਡਾ ਕੰਮ ਹੈ, ਅਸੀਂ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਅਤੇ ਉਹ ਸੇਵਾ ਦੁਨੀਆ ਭਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਕਰਦੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹਾਂ। ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਸਭਾ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਕਿਉਂਕਿ ਪੂਰੇ UK ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਜੋਰਟੀ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਕਿਸੇ ਦੇ ਗੁਰੂ ਘਰ 'ਚ 500 ਦਾ, ਕਿਸੇ ਦਾ 1000 'ਚੋਂ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਸਿੰਘ ਸਭਾ
तकरीबन 2500 जिहड़ा लोड़वंद लोकां वास्ते जिहदे विच बहुत वड्डी गिणती विच इंडिया तो स्टूडेंट भी आए हुए आ 1500-1800 हर रोज़ का खाना जिहड़ा उह बच्चे आ के लैके जांदे आ उहनां दे रहिण दी प्रॉब्लम आ उहनां दी यूनिवर्सिटियां दी फीसां दी प्रॉब्लम आ ये सारा कुछ दोनों गौरमेंटां नूं सोचना पएगा और किदां इहनां दा जिहड़े बच्चे 15-15, 20-20 हज़ार पाउंड भर के इत्थे इस देश विच पहुँचे हुए आ उहनां दा कौन वाली वारस आ इंडिया वाली वारस आ जां यूके वाली वाली वारस आ इहदे बारे पहला भी पिछले समय के भी काफ़ी डिबेट साडा होम ऑफिस के नाल होया कि बच्चे बाहरों आ जाते इत्थे कॉलेज यूनिवर्सिटियां कई बार किसी कारण करके उन्होंने रेगुलेशन नहीं पास करते वो बंद हो जाते हैं तो बच्चे बेचारे की फीस चली जाती है सो इन बारे कोई ना कोई इंश्योरेंस पॉलिसियां होनी चाहिए इदा दिन गवर्नमेंटा जो बच्चे एक दूसरे पास जाते हैं जंड जाते हैं तो यह पॉलिसियां इन प्लेस होनी चाहिए। श्री गुरु सिंह सभा हमेशा इन विषयों के उपर जिथे किसी भी बच्चे दे नाल किसी भी मनुख के उपर कोई भी ऐसा जिहड़ा नुकसान हुंदा तो उहदे बारे असी बहुत चिंतित हाँ। श्री गुरु सिंह सभा तकरीबन 2500 बंदियां लई जिहदे विच स्टूडेंट आउंदे आ ते उह बजुर्ग जिहड़े 65-70 साल दे घरां च बैठे आ बाहर जा नहीं सकदे क्योंकि उहनां लई जिहड़े स्पैशल रिक्वेस्ट कीती गई है तुसीं बाहर ना जाओ उहनां दी शॉपिंग करनी होवे उहनां दे घरां च राशन पहुँचाउणा होवे जां राशन पैक लंच पहुँचाना हो श्री गुरु सिंह सभा के सेवक असी सेवादारा का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं क्योंकि उन्होंने तकरीबन 6 वीक हो गए उन्होंने घर खाना पहुँचा तकरीबन 10 होस्पिटलों के श्री गुरु सिंह सभा वालों जो स्टाफ फ्रंट लाइन पर लड़ रहा है उन्होंने वास्ते कला दाल रोटी की आप गल नहीं करते कई बार जोड़े साढ़े सेवादार आ पीज़ा बना के भी भेजते हैं ताकि गोरे भी वो काफ़ी है दूसरे नॉन सिक भी होंगे आ सो लंगर च छकन वाले इतने जिहड़े लंगर आ सारी मनुखता लई खुले आ किसी एक एक सोसायटी लई नहीं खुले हैगे ते उत्थे कोई भी जदों साउथ हल दी गल करदे आ उत्थे जिहड़े गोरे आ काले आ अपने एशियन आ सारे लोग ही जिन्हां नूं जरूरत है वह आप आके लंगर लैके जांदे आ इन्ना जरूर है कि जिहड़ा गुरु घर दे विच आम पब्लिक जिहड़ी हैगी उहनूं रोकिया जा रिहा उहनूं लंगर गेट ते सारिआं नूं पैक बना के दित्ता जा रिहा सो इह जिहड़ियां साडे वीर भैण बाहर बैठे है चाहे कोई 50 पाउंड कमाउंदा चाहे 500 कमाउंदा चाहे 5000 कमाउंदा हर दे दिल दे विच एक दया है ये दया कित्थों आई सी उन्हां पंज प्यारियां तो पहला जिहड़ा सिख उठिया सी अपना सीस देण लई बलिदान देण लई उह पहला दया आउंदी आ ते फिर साडे दिलां दे विच धर्म बसदा फिर दया फिर धर्म। सरदार साहब मैनूं इह दस्सिओ कि पिछले दिनां दे विच जदों इह सारी समस्या खड़ी हुंदी आ जदों विश्व पद्धर दे उत्ते इह करोना वायरस दा कहर शुरू हुंदा है उदों एक पंजाब दे विच नवीं तरह का संकट उभर के आ गया जिन्हां प्रवासियों लई पंजाबी रैड कारपेट बिछाउंदे सी पूरा पूरा परिवार लैण आउंदा सी रिश्तेदारां दे बैग पहलां वेखदे सी कि इहदे विच की आया कई तो हुण पिंडां दे विच इह वी डिगदे सी स्कॉच की बॉटल भी आ रही है सो वह लोग जिन्हां दे राह उड़ीके जांदे सी एकदम ओपरे हो गए बेगानगी की भावना वड्डी हो गई सरकारां दे पद्धर ते भी सोसाइटी के पद्धर से भी एक भावना प्रबल होने लगी कि ये अछूत ने इन्हों के नेड़े नहीं जाना जेडे आए हुए सी उन्होंने नालों भी दूरी बन लगी जेडे रिश्तेदार हुब के मिलन आते पिछा हो लगे सो इस तरह के वातावरण के क्योंकि असी कि पंजाबी कले से पूरी दुनिया मार थले असी पंजाबियों ने झट दूरी बना ली उस तरह के माहौल में प्रवासी क्योंकि तुम्हें मिलते गिलते तुम गुरद्वारा साहब के प्रधान हो बहुत सारे लोग आते जाते आपस में गल्ला होंदिया हो सो वो जिहड़ी भावना सी उहनूं किवें महसूस कीता बाहर बैठे साडे वीरां भरावां ने क्योंकि हुण बहुते पंजाब दे घरां दे बच्चे भी विदेशां च आ कन्या करालो दूरी बना लोगे आखिर यह विश्व व्यापी महामारी किसी प्रवासी ने थोड़ा दित्ती सीगी इह तां साडे तां पंजाब दे विचों मेरे ख्याल 2-4 केस प्रवासियों नाल संबंधित आए बाकी तां समझ नहीं आई कित्थों किवें होया सो इह जिहड़ी दूरी आ किते भविख विच ना बणे असी अपने मन के किवें ये अपनापन पैदा करके रखिए तो मन अंदर किहो जी फीलिंग सी उन्हां दिनां च मैं थोड़ा जिहा पिछोकड़ ते जावांगा क्योंकि अज इंसान उस परमात्मा अल्लाह वाहिगुरु राम नूं भुल गया है वो इन्ना जिहड़ी जिहड़ी जिहड़ा साडा सिस्टम मनी की दौड़ दे विच इन्ना लग गया कि उहनूं अपना भैण भरा रिश्तेदार सब कुछ उहनूं पैसा ही पैसा दिंदा उहनूं होर कुछ नहीं दिस रहा। गुरु साहब ने जदों अमृतपान करवाया सी पंज सिंघां नूं ते एक फतेह दा जिहड़ा जकारा दित्ता सी संगतां दे विच उह इसे उहदा जिहड़ा गुरु नानक देव जी तों लै के
असी जो दसवें पातशाह तक गल करते हैं तो सुचम की गल की है, क्लीनिंग की गल की है, हाथ पैर धो के सब कुछ जो तुम कुछ भी बनाना वो सारी चीज़ों मद्देनजर रखद उन्होंने पता से भी जो छूत बीमारियां यह पिछे भी होंदिया रही गांह भी होंदिया रहनिया तो उन्होंने बचाने वास्ते सानू फतेह का जकारा दसिया भी एक दूसरे को हाथ ना मिलाओ गले ना लगो अज लोग भज भज गलियां नू पेंदे आ जां भज भज जफ्फी पा के मिलते हैं गुरु साहब ने कहा दूर खड़ के फतेह बुलाओ फिर उन्होंने कहा भाई अपना जो तुम खाना बनाने मूँह ढाक के रखो फिर उन्होंने कहा पाठ करते हैं ताकि थोड़े जरा कीटाणु है वह अपने गुरु साहब के अंगा ते पैन गए तो वह दूसरा बंदा पाठ करेगा उन्हों बीमारी वह लग सकती वह सारिया चीज़ा हाथ पैर धोन दिया सारिया चीज़ा सानू बहुत देर पहला गुरु साहब ने सिखाई सी अज असी मुनकर हो के कुछ नास्तक लोग यही गल्लां करी जा रहे हैं जी रब नहीं जी हुंदा होर कुछ नहीं जी बंदा ही आ सारा कुछ गुरु भी साडे बंदे ही सी ये साडियां जिहड़े स्थान हैगे ये भी बिल रही सो यह जिहियां गल्लां जदों होणियां तां गुरु साहब ने भी कोई ना कोई अपना कौतक वरताउणा हुंदा ते वह जिहड़ा कौतक हुण वरत रिहा जदों आपां देखदे आ अज दुनिया के साइंसदानां दी जिहड़ी जिहड़ा दिमाग आ मुक गया वह हजे तक कोई इहदा इलाज नहीं लभ सके तो जदों असी गल पंजाब दी करदे आ पंजाब दी धरती दी गल करदे आ सब तो पहला जदों भी कोई एक्ट पास हुंदा तां पंजाब दे NRIAं नूं रख के पास हुंदा कि पंजाब दे NRIAं जिहड़े जिहड़े हैगे आ इह इन्ना इत्थे आ के पैसा इनवैसट करदे आ इन्नियां सेवावां करदे आ इन्ना इह कुछ करदे आ जदों इलैक्शन आउंदी आ उदों भी फंडिंग दिंदे आ ते इह लोकां नूं बदनाम किवें कीता जावे चाहे वह 84 की गल होवे चाहे वह 78 की गल होवे चाहे दूसरियां कम्यूनिटियां दे विच आपां उड़ीसा दे विच आपां जिहड़े जिहड़े क्रिश्चियनां ते अटैक कीते गए मस्जिदां साड़ियां गईआं इसे तरह दिल्ली च दुआरा फिर जिहड़ा कांड होया इह सारियां चीज़ां जदों मनोरिटियां दे तुसीं अटैक करदे हो ते एक जिहड़ा मीडिया जिहड़ा पेड मीडिया बाय फंडिंग बाय द गवर्नमेंट उन्हां दा इक एजेंडा हुंदा वी इन्हां इन्हां मनोरिटियां नूं असीं बदनाम किद्दां करना सो जदों बलदेव सिंह एंटर होया इटली तों ਉਹਦਾ ਉਹਨੂੰ ਕੋਈ ਬਿਮਾਰੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਉਹਦਾ ਚੈੱਕਅਪ ਹੋਸਪਿਟਲ 'ਚ ਹੋਇਆ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਕੋਈ ਉਹਦੀ ਉਹਨੂੰ ਪ੍ਰੋਬਲਮ ਨਹੀਂ ਉਹ ਆਪਣੇ ਅਨੰਦਪੁਰ ਸਾਹਿਬ ਵੀ ਗਿਆ ਉੱਥੋਂ ਵਾਪਸ ਵੀ ਆਇਆ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਇਹ ਸਾਰੀ ਗੇਮ ਚੱਲੀ ਹੁਣ ਜਦੋਂ ਆਪਾਂ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜਾ ਮੀਡੀਆ ਹੈਗਾ ਸਾਡੇ ਪੰਜਾਬ ਦੇ ਲੋਕ ਬੜੇ ਭੋਲੇ ਭਾਲੇ ਲੋਕ ਆ ਬੜੇ ਅਨਪੜ੍ਹ ਲੋਕ ਆ ਉਹ ਜਿਹੜੀਆਂ ਗੱਲਾਂ ਮੀਡੀਆ ਦੱਸ ਰਹੇ ਉਹ ਹਰ ਗੱਲ ਨੂੰ ਸੱਚ ਮੰਨ ਲੈਂਦੇ ਆ ਸੋ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਐਸਾ ਇੱਕ मीडिया हुण दो तीन मीडिया जिन्हां ने बड़ा रौला पाया जी 80,000 बंदा NRI आ गया पंजाब दे विच एक बंब बन के आ गया इन्हें सारा देश तबाह कर देना इदां दीआं खबरां बना दीआं वाकई एक ह्यूमन बंब बन के आ गए उन्होंने इदां दिखाता सारा कुछ तो उहदे नाल लोकां दे विच जिहड़ी हैगी आ एक पैदा होना सी भी इह सूत दी बीमारी आ भी पता नहीं सानू भी ना लग जाए तो लोगों के एक दहशत जिहड़ी बनी उहदे नाल बाहरले लोगों नूं सानू तां दुख होया होया क्योंकि जिन्हें भी सिख बाहर रहिंदे आ उन्होंने गुरु घर के प्रबंधकों को गल्लां पता कर होंदिया बई तुसी इंडिया तो आए मिनिस्टर उन्होंने बैठते हैं चाह पानी पिलाने सरोपे दिने तो आह गल्लां साडे पंजाब दे विच आह साडे देश दे विच साडे ते एलीगेशन ला के सानू बदनाम किया जा रहा सो इहदे बारे तुहाडा की विचार आ सो आपां जदों आपां कैलकुलेशन करते हैं आल ओवर इंडिया की तो उस समय एक मीडिया की रिपोर्ट आ कि 1.5 million बंदा जिहड़ा इंडिया दे विच एंटर होया कुछ महीनों के चाहे वह इंडिया का स्टूडेंट सी चाहे इंडिया का बिजनेसमैन सी चाहे लोग टूरिस्ट गए हुए सी चाहे लोग जिहड़े बाहरले एनी अपने परिवारों नूं मिलन गए हुए सी वह सारे पूरे इंडिया दे विच 1.5 million 15 lakh बंदा गया पर उन्हां नूं सिर्फ पंजाब का 80,000 बंदा दिसिया जिहदे विच मेरा ख्याल भी थोड़े NRI होने बाकी लोग जिहड़े टूरिस्ट गए सी जां जिहड़े बंदे स्टूडेंट गए सी जां बिजनेस वाले बंदे सी उन्हां दी क्यों नहीं काउंटिंग की गई तो बड़ी लिमिटेड बंदे जिहड़े हैगे आ ओह जिहड़े पॉजिटिव पाए गए सो ये गल्लां गौरमेंट नूं सोचना चाहते कि साडी जिहड़ी जिहड़ा साडा प्यार है उस देश दे नाल जिहड़ियां कुर्बानियां सानूं देश दे नाल असी सब कुछ सहार के असी वह भुला सकते हैं लेकिन कम से कम जिहड़ा कानून हैगा जिहड़ा जिहड़ी तकड़ी आ वह बैलेंस रखनी चाहिए आ उहदे नाल बहुत वड्डा ठेस पहुँचा तो हुण जिहड़ा दरबार साहब दा होया इहदे नाल एक होर वड्डा झटका लगा कि पहला इन्हां ने एक जमात दे उत्ते तबलीगी जमात हां जी उत्ते उन्होंने जमात उहदे ते इशू उठाया फिर वह थोड़े दिन बाद बंद हो गई फिर इन्होंने देखिया भी हुण जिहड़े मंदिरां च लोग बैठे आ मेरे को मैं मैसेज पढ़ रहा सी एक भी कित्थे कहिंदे 40,000 दा इकट्ठ भी सीगा उत्थे कोई नहीं फैलिया वह किसी का ना नहीं आता सिर्फ जी जमात आँदी है तो जां हजूर साहब जिहड़े 6 वीक बैठे जिथे सारी चैकअप हुई
अज तक हजूर साहब दे विच हुण तक दसदे आ वी कोई पॉजिटिव जिहड़ी रिपोर्ट नहीं हैगी उत्थे नदेर साहब, ते इह किद्दां हो सकदा वी उत्थों सारा सारे सिख जिहड़ी इह चीज़ लियाए, ते अज पता लगा वी नदेर साहब सचखंड साहब ते लंगर साहब दोनों जिहड़े गुरद्वारे सील कर दिते गए। सो इदां दीआं जिहड़ियां घटनावां हुंदीआं उह दिलां ते ठेस पहुंचाउंदीआं, क्योंकि असी पंजाबी असी अपने देश नूं भुला नहीं सकते, क्योंकि जदों हुण आपां महाराजा रणजीत सिंह दी गल करदे हां, इस देश ने 21वीं सदी दे विच इक पूरे वर्ल्ड दे उत्ते जिहड़ा जदों रिजल्ट कढ़िया वी सब तों वधिया राज किहड़े राज दा रिहा, तां उहदे विच 47 वोटां जिहड़ियां हैगीआं महाराजा रणजीत सिंह। बीबीसी ने शायद इह कीता सीगा, बीबीसी ने इस तरह का कोई सर्वे कराया और जिहड़े हिस्टोरियन सी उहदे च शामिल सीगे, बड़े वड्डे निरीखक शामिल सीगे जी। हाँ जी, क्योंकि असी साडे दिलां दे विच, क्योंकि गुरु साहब ने जिहड़ा इक जिहड़ा चमत्कार 1699 दी विसाखी ते कीता ना, असी जदों उस दी मध्य असी उहनूं नज़र मारदे हां, ते जदों मैं दो पंज प्यारां दा नां लिया, पहलां दया आई, फिर धर्म आया, फिर हिम्मत आई, क्योंकि धर्म तों बाद फिर हिम्मत आउणी आउणी साडे च, क्योंकि असी जो कुछ भी लै के आए, मेरा मुझ पे कुछ नहीं, जो कुछ है सो तेरा। गुरु साहब ने सानू बाणी च एक एक शब्द जिहड़ा दस्या गया, गुरबाणी जो प्रैक्टिकल वे ऑफ लाइफ आ मनुख की, यह किसी एक प्राणी से लागू नहीं, तो दुनिया के हर इंसान से लागू होंगे, भाई तू इन पढ़ तो ये मुताबिक दुनिया से चल, सबनों बराबर बाणी दसती है। सो यह जिहड़ियां गल्लां हैगियां यह बहुत देश लई घातक सिद्ध हो सकदियां जे इहो जिहा वतीरा लगातार वरतदा रहा, क्योंकि बाहरले जिहड़े सिख हैगे आ पंजाबी हैगे आ जदों इह जिहियां गल्लां सुणदे आ ते उहनां दे वी मन वी खट्टे हुंदे आ कि असी लोग सब कुछ भुला के असी सेवा करते हैं, लेकिन साढ़े ते इहो जे ला के सानू सिखां नू फिर बदनाम। सरदार साहब, एक सवाल आखिरी सवाल ही है, क्योंकि तुसी काफ़ी विस्तार देता है, जदों तुसी इस धरती नू छड के उस धरती दे उत्ते पैर पाया, ते खास तौर दे उत्ते क्योंकि अंग्रेज़ां ने बड़ा चिर राज कीता भारत ते, एक दोनों च कुड़त्तण सी आजादी की जंग दे विच, दोई धिरीं लहू बीटवीं जंग सी, साढ़े जिहड़े बागी सी साढ़े शहीद सी उन्होंने अंग्रेज़ों का भी भारी नुकसान किया, कदे वो कड़त्तण दोबारा इन रिश्तों नज़र आई? तो देर तो उत्थे रहिंदिया अपने भाईचारे के मैक्सिमम लोग हुण उत्थे आ, कदे बीते दी किते ना किते कड़त्तण सामने आ जाती, जां वह भुल भुला चुके ने, जां वह लोग थोड़े फराक दिल ने महसूस नहीं करते, जां तुहाडे मना चों गल नहीं आउंदी कि साढ़े ते जोर जबरदस्ती इन्हां लगभग सदी वांग राज कीता पंजाबियों ते, ते भारत नूं 200 साल गुलाम बना के रख्या, ये सारिया चीज़ा अजे कित किसी कोने च पईआं हुंदियां, कदे इन्हां दा जिक्र छिड़दा, कदे इन्हां दा प्रभाव देखण नूं मिलदा? बहुत वधिया थोड़ा पॉइंट आ, उहदे दा आंसर इक्को ही आ कि जिस देश ने सैकड़े देशां नूं गुलाम बना के रख्या होवे, ते लेकिन समय समय के मुताबिक वह अपने कानून बदलते रहे, समय समय के मुताबिक अपनियां पॉलिसियां बदलते रहे। जदों असी 1947 तो बाद की गल करते हैं, जो साढ़े ग्रंथां दा, चाहे वह गुरु ग्रंथ साहिब सी, चाहे वह वेद सी, चाहे वह कोई भी धर्मां दे वेद सी, इन्हां ने सारे इकट्ठे करके इस देश विच लै के आंदे, जिहड़ा उन्हां दा निचोड़ सी, साडा भाई कन्हैया जिहड़ी साडा संविधान सीगा वह इन्हां ने रैड क्रॉस बनाया, जिहड़ा इन्हां ने साडी सफाई रखण लई साडे गुरु साहिब ने कहा सी वी हर चीज़ नूं हाथ पैर धो के सुच में रख के करो, वह इन्हां ने क्लीननेस इत्थे कानून बनाया वी हाइजीन टॉप दी होनी चाहीदी आ, ठीक है। इस तरह जी सोशल सिक्योरिटी से जोड़ा साढ़े गुरु साहब ने कहा भी 10-10 तुम गरीबों को देना, तुम लौटमंदा की मदद करनी है, इन्होंने सोशल सिक्योरिटी लागू की, जो साढ़े असूल साढ़े गुरुआ ने सूँ सिखाए से वो इन्होंने कानून बनाते इतने आके धर्म की पट्टी साढ़े इंडिया चढ़ दी, क्योंकि अज जी बहुमत कोई भी धर्म इस देश के एशिया आता तो वह चाहता मैं दूजे सारे खा जावा, उन्होंने रहन का कोई हक नहीं इस दुनिया के उत्ते, इदा समझ लेंगे, लेकिन गुरु साहब ने जी फौज तैयार की है। गुरु साहब ने कहा सभ्य सांझी वाल सदैन कोई ना दिसे बारा जियो, भी हर मनुख नू आजादी नाल रहन दा हक आ, आजादी नाल बोलन दी वह अपना बोल सकदा, गलबात कर सकदा, लेकिन उस कानून दे विच रहिंदिया, लेकिन कई गल्लां जिहड़ियां हैगियां उह इन्हां नू माफ़ नहीं हुंदियां, तो वह फिर कोशिश करदे आ भी किसे तरीके दे नाल, जे बाहर सिखां दी अज साडे केसरी इंसान पूरी दुनिया ते झूल रहे आ, सारे झंडे जिहड़े हैगे रात नू लाउणे पैंदे आ, पर इको एक दुनिया के निशान साहब आ केसरी निशान जिहड़ा सारी दुनिया के 365 दिन लहराउंदा, सिर्फ उहदी 6 महीनिआं बाद जदों असी चोला बदली करदे आ निशान साहब दा, उदों संगतां दी मौजूदगी दे विच
पूरे नगारे दे नाल पूरी अरदासां दे नाल उहनूं थले लिया के चोला बदली करके फिर चढ़ा दिता जाता। तो कदे भी 365 दिनां दे विच उह थले नहीं, चाहे खुशी होवे चाहे गमी होवे, इह खालसे दा इक प्रतीक है। सो सानू चाहीदा जिहड़ी अंग्रेज़ां दी तुसीं गल कीती सी, जदों असीं अंग्रेज़ां नूं कई वारी अंग्रेज़ भी गल करदे ते असीं भी गल करदे हाँ, तो मजोरिटी लोगों की यह ओपीनियन होएगा कि चंगा हुंदा कि अंग्रेज़ अज तक उत्थे हुंदे तां साडा देश इदों पता नहीं होर किन्नी तरक्की कर जांदा। मजोरिटी लोगों की यह व्यू आ, लेकिन इन्होंने कदे वितकरा नहीं किया किसी जात ना किसी पात ना, हर धर्मां नूं फ्रीडम दिती, हर धर्मां वास्ते प्लेस दिती आ कम्मां दे उत्ते। ठीक आ, कुछ लोग होंगे जिहड़े रेसिस्ट होंगे आ, उन्हां दीआं प्रॉब्लम आउंदियां, पर इन्होंने हर कानून दे विच अमेंडमेंट करके हर बंदे नूं राखवें राइट्स दिते आ। इत्थों तक कि अज 400 मिलियन पाउंड पंजाबी साढ़े पंजाब दे विच हर साल चैरिटी भेजते हैं, 400 मिलियन पाउंड 4000 करोड़ बनता। तो वह क्यों भेजते हैं? क्योंकि सानू दर्द है उस पंजाब दे नाल, उस देश दे नाल। असी चाहुंदे साडा पंजाब साडा देश उस तरह तरक्की करे जिवें असी रहिंदे आ, उत्थे भी साडे वीर पैण रहिण। सो अंग्रेज़ां ने अपने समय समय दे नाल पॉलिसियां बदलियां, कानून बदले। 1947 वाले कानून अज साढ़े सारे उत्थे लागू हो रहे हैं। 1925 जिहड़ी श्रोमणी कमेटी का विधान बनाया सी, अज साढ़े ते तलवार बन के लड़दिया होया कोई बंदा उहदी गल करन नूं ना लैंदा। बहुत ऐसे इशू हैगे जिहड़े इन्हां कोलों बड़े सिखण नूं मिलदे आ। असी लोग 5-5, 10-10 पाउंड लै के आए सी, अज इत्थे लोग 100-100, 200-200 मिलियन दे मालक बने बैठे आ। सो इह गुरु दी कृपा, क्योंकि असी इमानदारी नाल काम कीता, अज दुनिया दे उत्ते सिखां दी सिख कम्यूनिटी जय जयकार हो रही है, क्योंकि वह बिना किसी मतलब तो बिना किसी लालच तो अपनी जान नूं खतरे च रख के, क्योंकि वह कहिंदे मौत तो आनी आनी आ, पर असी किसी नूं भुखा क्यों मरन देईए, असी किसी लोड़वंद नूं घरे क्यों तरसन देईए। उन्हां वास्ते जिहड़ियां सेवावां हो रहियां, असी सारियां उन्हां संगतां दा बहुत धन्नवाद। मैनूं मल्ली साहब जांदे जांदे इह जरूर दस्सिओ कि अज कल तुहाडे उत्थे करोना दी स्थिति की है, हुण इस वेले मानवता दे नजरिए तो नवे केसिस किन्ने कु वध घट रहे आ, और जिहड़ी अपने पंजाबी भाईचारे दे विच काफी मौतां हो गईआं, उहनां दे बारे जरा संखेप च गल दस्सिओ। जिहड़ा एशियन आपां कह दिंदे एशियन जिहड़ियां मौतां हैगियां उह ज्यादा हो रहीआं, उहदे च पंजाबीआं दीआं मौतां वी काफी हो रहीआं। बाकी हजे कोई किसे पासिओं जे आपां कह दईए वी कोई वधिया खबर हैगी आ, कोई वधिया खबर नहीं है। जिहड़ा सोशल डिस्टेंस हैगा, लोग वध तो वध कोशिश कर रहे हैगे आ, बिना किसी कुटमार तो बिना किसी एमरजेंसी इलाज तो जिहड़ा सोशल डिस्टेंस और अज चालू हैगा। बहुत थोड़े बिजनेस जिहड़े हैगे आ उह खुले आ, बाकी आलमोस्ट लोग अपने अपने घरां तो जिहड़े काम कर रहे हैगे आ। सो आने वाले समय दे विच जो भी गवर्नमेंट डिसीजन लेगी, लोग काफ़ी कोऑपरेट जिहड़ा हैगा आपां कह सकदे आ, क्योंकि उन्हां नूं हर जिहड़ी फैसिलिटी हैगी आ, क्योंकि ज़्यादातर हुंदी आ वी खाण पीण दा दी कोई कमी ना आवे, होर किसी चीज़ का कोई इशू ना बने। सो वो सारिया चीज़ां फैसिलिटियां जिहड़ियां काफ़ियां मिल रही हैं। पर हजे तक जे आपां बीमारी का कुछ कहीए, इहदा करोना वायरस हजे थोड़े जे जण दी जिहड़े जिहड़ी हज़ार की गिणती रोज़ दी हो गई सी उह थोड़े घटे हैगे आ, इन्ना कु जरूर फर्क। गुरु घरां दे विच संगत दी आमद किन्नी कु आ हुण? गुरु घर लॉकड ने जां खुले होए ने, लंगर तो अलावा जिहड़ा गुरु महाराज का प्रकाश जां जिहड़ी दिनचर्या जिहड़ी मर्यादा वह किवें कंप्लीट हो रही, सिरे किवें चढ़ रही? मेरे ख्याल कोई भी ऐसा गुरु घर नहीं होएगा जिहड़ा जिहनूं ताले ला के लोग घरां नूं उठ गए होणे। हर गुरु घर दे विच जिहड़ी गुरु साहिब दी मर्यादा सवेरे शाम वह हुंदी है। ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਵੀ ਫਿਊਨਲ ਹੋ ਰਹੇ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਗੌਰਮੈਂਟ ਨੇ 10 ਮੈਂਬਰ ਪਰਿਵਾਰਾਂ ਦੇ ਅਲਾਓ ਕੀਤੇ ਹੈਗੇ ਆ, ਉਹ ਫਿਊਨਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਐਲਾਣੀਆਂ ਦੇ ਪਾਠ ਅਰਦਾਸ ਉਹ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹੁੰਦੀ ਆ। ਜਿਹੜੀ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਲਈ ਆ, ਆਲਮੋਸਟ ਸਾਰੇ ਗੁਰੂ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੰਟਰੋਲ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡੇ ਬਜ਼ੁਰਗ ਸਾਡੀਆਂ ਬਜ਼ੁਰਗ ਮਾਵਾਂ ਭੈਣਾਂ ਕਈ ਵਾਰੀ ਉਹ ਕਾਫ਼ੀ ਫੋਰਸ ਕਰਦੇ ਵੀ ਅਸੀਂ ਜ਼ਰੂਰ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ, ਪਰ ਉਹ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਇਹ ਤੋਂ ਇਲਾਵਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਨੂੰਨ 'ਚ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਕਹਿੰਦੇ ਹੈ ਵਕਤ ਵਿਚਾਰੇ ਸੋ ਬੰਦਾ ਹੋਏ, ਸਾਨੂੰ ਵਕਤ ਨੂੰ ਵਿਚਾਰਨਾ, ਕਿਉਂਕਿ ਜਿਹੜੀ ਐਸੀ ਭਿਆਨਕ ਬਿਮਾਰੀ ਆ ਜਿਹੜੀ ਦਿਖਾਈ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਦਿੰਦੀ, 1.5 ਮਿਲੀਗ੍ਰਾਮ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ 'ਤੇ ਫੈਲੀ ਹੋਈ ਆ, ਆਪਾਂ ਹਿਸਾਬ ਲਾ ਸਕਦੇ ਵੀ ਕਿੰਨੀ ਕੁ ਚੀਜ਼ ਆ ਸਾਰੀ ਦੁਨੀਆ ਨੂੰ ਇਹ ਭਜਾਈ ਫਿਰਦੀ ਆ। ਸੋ ਉਹ ਤੋਂ ਬਚਣ ਵਾਸਤੇ ਜਿਹੜੇ ਉਪਰਾਲੇ NHS ਵਾਲੇ ਸਾਨੂੰ ਗਾਈਡਲਾਈਨ ਦੇ ਰਹੇ ਆ, ਗੌਰਮੈਂਟ ਗਾਈਡਲਾਈਨ, ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮੱਦੇਨਜ਼ਰ ਰੱਖਦੇ ਹਾਂ। ਸੰਗਤਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸੇਵਾਦਾਰ ਹੈਗੇ ਆ ਉਹ ਲਿਮਿਟਡ ਬੰਦੇ, ਕੋਈ 20 ਜਾਂ 25 ਬੰਦੇ ਉਹ ਆਪਣੀਆਂ ਡਿਊਟੀਆਂ 8-8 ਘੰਟੇ ਲਾ ਕੇ ਬਦਲੀ ਹੁੰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਲੇਕਿਨ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਲਈ ਜਿਹੜਾ ਹੈਗਾ ਉਹ
ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੀ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੈਠ ਕੇ ਨਿਤਨੇਮ ਕਰਨ, ਬਾਣੀਆਂ ਪੜ੍ਹਨ, ਗੁਰੂ ਦਾ ਜਸ ਗਾਉਣ, ਤੇ ਲੇਕਿਨ ਗੁਰੂ ਘਰ ਹਜੇ ਤਕਰੀਬਨ ਆਮ ਪਬਲਿਕ ਲਈ ਅਲਾਓ। ਸਿੰਘ ਸਾਹਿਬ ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਰਦਾਰ ਗੁਰਮੇਲ ਸਿੰਘ ਮੱਲੀ ਵਲੈਤ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਉਸ ਲੰਡਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜਾ ਕਦੇ ਨਹੀਂ ਸੀ ਸੌਂਦਾ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਅੱਜ ਵੀ ਮੁਸ਼ਕਲ ਦੇ ਦੌਰ 'ਚ ਲੋਕਾਂ ਦੀ ਮਦਦ ਲਈ ਮੂਹਰਿਓਂ ਲੜਾਈ ਦੇ ਰਿਹਾ। ਬਹੁਤ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਥੈਂਕ ਯੂ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ।